आदाब नाज़रीन, मैं हूँ अफसाना और आप देख रहे हैं खबर आसनसोल स्पॉन्सर्ड बाय हमजा कलेक्शन। अपने ग्राहकों के लिए लेकर आ गया उनका फेमस पैनोरमा एम्यूजमेंट पार्क, नीड वेस्ट हॉस्पिटल एंड मेडिकल इंस्टीट्यूट, मोबाइल हॉस्पिटल, आसनसोल की पॉपुलर स्मार्टफोन स्टोर, ग्लोबल वॉलपेपर, आसनसोल साउथ पुलिस की बड़ी कामयाबी, शराब दुकान में हथियार की नोक पर लाखों की लूट मामले में एक आरोपी प्रताप दास को गिरफ्तार करके आज कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट ने 7 दिनों की रिमांड पे मुलजिम को भेज दिया है। याद हो कि शनिचर की रात गुराई रोड में वाकई एक शराब की दुकान में 3 बदमाशों ने लूट की थी, उनमें से 2 के पास हथियार था। इस मामले में कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए आसनसोल साउथ के आईसी कौशिक कुंडू ने जानकारी देते हुए कहा था कि ऑफिसर शरीफुद्दीन की मदद से प्रताप दास को जिला अस्पताल के सामने से गिरफ्तार किया जा सका। बाकी 2 आरोपियों की भी तलाश जारी है। গতকাল আই মিন টু সে 13th মে, কাল গতকাল রাত্রি 10টার সময়, 10:10 আপনারা সবাই জানেন, এসবি গড়াই রোডে একটা ফরেন লিকার শপে 3টে আননোন ছেলে উইথ আর্মস দোকানে ঢুকে পড়ে এবং প্রায় 4 লাখ টাকার মতন ক্যাশ বাক্স থেকে ওরা ক্যাশ ছিনতাই করে পালিয়ে যায়। এই খবরটা পাওয়ার পরে আমরা আসানসোল দক্ষিণ থানা এবং দক্ষিণ থানার আমাদের পিসি পার্টি, আমার পিসি পার্টির যিনি চার্জে আছেন সাব ইন্সপেক্টর সুরাফুদ্দিন, কম্পিটেন্ট অফিসার, আমরা সবাই মিলে সঙ্গে সঙ্গে যাই। আমরা সিসি ক্যামেরাটা আমাদের খুব হেল্প করে, আমি যেটা ছোট করে বলছি, সিসি ক্যামেরা যখন আমরা দেখি তখন আমাদের মনে একটা পজিটিভ থিঙ্কিং আসে, হয়তো এই ব্যাপারটা আমরা ডিটেক্ট করে ফেলতে পারবো। সিসি ক্যামেরাতে 3 জনের মধ্যে একজনকে আমরা 99% আইডেন্টিফাই করে ফেলি। এর পেছনে একটা রহস্য আছে, গল্প আছে, গল্পটা খুব ইন্টারেস্টিং গল্প। সেটা হচ্ছে, এটা আপনাদেরকে তখন আপনারা অনেকেই খবর কভার করতে আপনারাও এসেছিলেন, খবর কভার করছিলেন, তখন আমরা দেখলাম যে একটা ছেলে, 3 জনের মধ্যে একটা ছেলে মুখে একটা স্কার্ফ বাঁধা আছে আর মাথায় একটা ক্যাপ লাগানো আছে। আমাকে সুরাফুদ্দিন বলল যে স্যার দেখুন, 2 ছেলে উইদাউট ক্যাপ উইদাউট মাস্ক এসছে আর একটা ছেলে পুরো স্কার্ফ লাগিয়ে এসছে, আবার টুপি পরে এসছে। ওই ছেলেটাকেই আমাদের সন্দেহ, ওই ছেলেটাকে আমরা 3-4 বার ধরেওছি, নোটোরিয়াস ছেলে। এই ছেলেটার একটা গল্প আছে, একটা ব্যাকগ্রাউন্ড আছে, একটা বলে রাখি আপনাকে। এর নাম হচ্ছে প্রতাপ দাস, আগে হীরাপুরে থাকতো, এখন নিগায় বাড়ি ভাড়া করে থাকছে। আজ থেকে 6-7 মাস আগে আমাদের থানাতে একটা ফোন কল আসে ফ্রম কলকাতা, একজন ট্যাক্সি ড্রাইভার ফোন করে বলে যে আমার একজন পরিচিতকে আপনাদের কেউ একজন কিডন্যাপ করেছে। এলাম, সে কি কিডন্যাপ করেছে হঠাৎ করে? কিডন্যাপিংয়ে কে কেন কিডন্যাপ করবে, কে করবে, আপনাকে কী করে জানলেন? বলছে যে কিডন্যাপ হয়েছে সে আমাকে ফোন করেছে। আমি বললাম তার ফোন নাম্বারটা আমাকে দিন। তা আমরা সঙ্গে সঙ্গে সেই ফোন নাম্বারটাতে তার সাথে ফোনে কথা বললাম। সে ঝাড়খণ্ডের একটা ছেলে,
সে বললো হ্যাঁ আমাকে প্রতাপ নামে একটা ছেলে আমাকে কিডন্যাপ করেছে। তখন প্রতাপের নামটার মাথায় আমরা ফার্স্ট আমরা শুনলাম কে প্রতাপ, কে প্রতাপ, কী নাম্বার দেখি, তখন ওর ফোন নাম্বার থেকে আমরা টাওয়ার লোকেশান নিলাম, প্রতাপের নাম্বার যেখান থেকে ফোন গেছিলো কলকাতার ড্রাইভারকে যে তোর বন্ধুকে আমরা কিডন্যাপ করেছি, তখন প্রতাপের নাম্বারটাও আমরা পেলাম। আলটিমেট যেটা জানা গেল যে এটা কোনো কিডন্যাপিং টিডন্যাপিং কিছু নয়, এটা একটা ছোট্ট একটা মজার মতন পয়সা কুড়ির পড়া কোনো গণ্ডগোল ছিল। তারপরে প্রতাপ আর যে ছেলেটা কিডন্যাপ হয়েছিল দুজনেই একটা ভিডিও ভাইরাল করলো যে আমাদের কেউ কিডন্যাপ করেনি, আমরা ভালো আছি। তারপরে প্রতাপকে নিয়ে আসা হয়েছিল, কোনো কেস টেস হয়নি। महीनों से चल रहे आंदोलन का फल आखिरकार केएनयू के स्टूडेंट्स को मिल ही गया। जी हां, आपको बता दें कि काजी नजरुल यूनिवर्सिटी में कुछ महीनों से वीसी के इस्तीफे की मांग को लेकर काफी आंदोलन किया जा रहा था। आखिरकार वीसी साधवन चक्रवर्ती को हटा दिया गया। स्टूडेंट्स ने कहा कि आज हम लोग नया साल मना रहे हैं। जय मित्र ने जानकारी देते हुए कहा कि आज का दिन हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है। इस मौके को सभी एक दूसरे को अबीर लगाकर सेलिब्रेट करते नजर आए। আমরা জয়লাভ করছি আন্দোলনে, ব্যাস ছোট্ট কথা। আমাদের এখান থেকে বিদায় নিয়েছে আমাদের ইন্টারিম ভাইস চ্যান্সেলার সাধন চক্রবর্তী, তাতে আমরা যত স্টেক হোল্ডার আছি শিক্ষক থেকে শুরু করে ছাত্র, আমরা শিক্ষা বন্ধু যারা আছি, আমাদের অফিসার থেকে শুরু করে আমাদের সিকিউরিটি গার্ড, সবাই এতে খুশি। উনি গেছেন, শনি মুক্ত হয়েছে, রাহু মুক্ত হয়েছে, রাহু মুক্ত কে নেই। আজকে আপনারা দিনটা কিভাবে পালন করছেন? আপনারা তো দেখতে পাচ্ছেন আমরা আবির খেয়ে মিষ্টি মুখ করে আমরা দিনটা পালন করছি। আপনার নাম? জয় মিত্র। अपने यूनिक कलेक्शन के लिए पूरे सिरपांचल में जाना जाने वाला हमजा कलेक्शन अपने ग्राहकों के लिए लेकर आ गया है कंप्लीट फैमिली स्टोर, जहां बच्चों से लेकर बड़ों तक के सभी लोगों के लिए है स्टाइलिश, कंफर्टेबल, अट्रैक्टिव एंड क्वालिटी प्रोडक्ट्स, वो भी अफोर्डेबल प्राइस पर। किड्स वेयर, जेंट्स वेयर, लेडीज वेयर, सभी कुछ। तो शॉपिंग करने जरूर आए हमजा कलेक्शन। नोट करें हमारा पता, ऑपोजिट आसनसोल हेड पोस्ट ऑफिस, जीटी रोड, आसनसोल। अगर आप हो गए हैं अपने पुराने फोन से बोर, तो आज ही आए मोबाइल हॉस्पिटल। ज्यादा एक्सचेंज वैल्यू, 0% इंटरेस्ट और 0 डाउन पेमेंट में पाए नया स्मार्टफोन, वो भी ऑनलाइन से सस्ते और एक्साइटिंग ऑफर्स के साथ। इसके अलावा स्मार्ट टीवी, टैब्स और अदर एसेसरीज भी हमारे यहाँ उपलब्ध है। नोट करें हमारा एड्रेस, ड्रीम ओसिस अपार्टमेंट, लोअर शेरांगा, आसनसोल। नीड बेस्ड हॉस्पिटल एंड मेडिकल इंस्टीट्यूट विच इज एक्सेसिबल एंड अफोर्डेबल टू ऑल।
because your health is our priority. 100-bedded IPD unit, super specialist doctors के साथ ही साथ यहाँ कई तरह की facilities उपलब्ध है, जैसे emergency 24/7, modular OTs, ICU, NICU, HDU, pharmacy 24/7, daycare unit, dialysis unit, dental unit, diagnostic and pathological service, with fast, friendly, accurate and a higher level of care for you. हमारा पता है भगत सिंह मोड, आसनसोल, 713304. कॉन्टैक्ट नंबर 9123873265, 9609002666, 6295280255. क्या आप हैं एडवेंचरस? तो आसनसोल का फेमस पैनोरमा एम्यूजमेंट पार्क है आपका अगला स्टॉपेज. वाटर राइड, स्टैचू पार्क, घोस्ट हाउस और लैंड गेम्स का मजा लेना हो तो पैनोरमा एम्यूजमेंट पार्क है लोगों की पसंदीदा चॉइस. इसके अलावा बेस्ट फैसिलिटीज के साथ क्लब एंड रिजॉर्ट भी यहाँ स्थित है. फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस पार्क का जरूर लुत्फ उठाएं. मिनिमम एंट्री फीस सिर्फ 100 रुपए. एड्रेस है चौरंगी मोड़, NH19, आसनसोल, चितंजन रोड, आसनसोल. होलसेल दरों पर मिलेंगे एक से बढ़कर एक कलेक्शन. यदि घर का करना हो इंटीरियर डेकोरेशन तो देर ना करें, आज ही आए ग्लोबल वॉलपेपर, होलसेलर एंड रिटेलर इंटीरियर डेकोरेशन, मुर्गासोल कॉम्प्लेक्स, लजीज बिल्डिंग, थर्ड फ्लोर, आसनसोल. कॉल करें 9883802437 पर. मेरा 97.8% आया है एंड मैं एजी चर्च आसनसोल से पास आउट हूँ. आप किस सब्जेक्ट को लेके आगे पढ़ना चाहते हैं, क्या सोच रहे हैं इस पर? कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग करनी है, कंप्यूटर्स में मेरे को इंटरेस्ट है. आप जो इतना नंबर अर्जित किए हैं इसमें आपका किसका किसका हेल्प है और कौन कौन आपको सपोर्ट किया है पढ़ने के लिए? स्कूल टीचर्स और सबसे ज़्यादा सपोर्ट मम्मी का एंड पापा का. गाइडेंस, टोटल गाइडेंस. कितने घंटे आप पढ़ते थे रोज? 4 to 5 hours एंड मतलब नॉर्मल स्कूल डेज में, एंड जब लाइक वीकेंड्स में 7 to 8 hours. और ऐसे आपकी रुचि किस किस चीज़ में है? मैं सिंगिंग, आई प्ले गिटार. इसके अलावा खेला कुछ पसंद आता है खेल? बास्केटबॉल. बास्केटबॉल कौन से प्लेयर को पसंद करते हैं? प्लेयर नो सच आइडल एक्चुअली, मतलब फुटबॉल भी पसंद है और उसमें जैसे रोनाल्डो अच्छा प्लेयर है. अच्छा, पसंद है. अब आगे कहाँ से पढ़ाई करना है और क्या सोच रहे हैं? मैं आगे एक्चुअली इंजीनियरिंग के लिए कर रही हूँ, जेई के लिए मतलब प्रिपरेशन कर रही हूँ, तो उसमें मैं कोचिंग ले रही हूँ फिर जी से. पापा मम्मी, दादा दादी, भाई लोग का किस तरह का सपोर्ट है? सब सपोर्ट है, मतलब दिन भर मतलब अच्छे से वो अवेल करना कंडीशंस पढ़ाई के, मतलब नो डिस्टर्बेंस एंड ऑल. मैं रूम में रहती हूँ, सारे सपोर्ट हैं, एवरीथिंग. लाइक आई ट्रैवल टू दुर्गापुर फॉर माय कोचिंग, तो उसमें भी पूरा सपोर्ट है, एवरीथिंग. आपका नाम बता दो. अनुष्का छाबड़ा. किस क्लास के लिए हुआ है एग्ज़ाम आपका? 10th. घटना तो मेरे को ऐसा लगता है, मतलब मैं पहले टीचर रह चुकी हूँ तो मुझे लगता है कि इस स्टेज पे पेरेंट्स को खटना पड़े ये कम होना चाहिए. तो बहुत छोटे से इसके अंदर वो रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंस, वो डिसिप्लिन लाने की भी कोशिश की और इसने भी अपने अंदर वो लाया कि अब बहुत ज़्यादा मेरे को इसको टच वुड मतलब बोलना नहीं पड़ा. तो रिस्पॉन्सिबल है, डिसिप्लिनड है, किस तरह से पढ़ना है ये चीज़ बहुत छोटे से मेरे को लगा कि इसको समझाना चाहिए. तो अभी खुद से बहुत ये कर लेती है, कभी मेरे को इसको बहुत बोलना नहीं पड़ा पढ़ो पढ़ो, तो रिस्पॉन्सिबल बच्ची है. तो अब आगे इनको क्या कराना चाह रहे हैं, किस तरीके का गाइडेंस है, ये पढ़ना चाह रहे हैं ये इंजीनियरिंग, आप कुछ और चाहते? बिल्कुल नहीं नहीं, क्लास 6-7 से इसका बहुत था इंजीनियरिंग, सॉफ्टवेयर इंजीनियर इसको बनना था. तो मैं इसको 10th के बाद भी हम लोग लिटरली मतलब बैठे और मैंने कहा कि
कोई भी पॉइंट पे अभी भी ऐसा लगता है कि चेंज करना है कुछ है तो हम लोग बिल्कुल साथ हैं, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन इसका शुरू से ही वही है और वही लेके आगे करेगी तो कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा है। बचपन से क्या नज़र आया है कि इसमें क्या खूबी है और क्या करना पसंद ज़्यादा करती है? पसंद कंप्यूटर बोलती है और पसंद उस वाइज तो करना चाहती है वो है, अदर देन दैट एकेडमिक्स में गिटार का इसको बहुत क्रेज़ है और वो भी क्लास सिक्स से ही था इसको, तो उसके लिए मैंने इसको कंडीशन रखी थी कि अगर सिक्स में बहुत अच्छा स्कोर करो, इसलिए नहीं कि मार्क्स चाहिए, इसलिए कि मेरे को देखना है कि कितना शौक है गिटार बजाने का, तो यू हैव टू अर्न दैट गिटार बाय योर मार्क्स। तो इसने गिटार के लिए सिक्स में मतलब बहुत अच्छा रिजल्ट किया एंड देन शी गॉट अ गिटार उसके लिए, और पढ़ाई में भी शुरू से ही बहुत डिसिप्लिन्ड है, अपने फोकस्ड रहती है हर चीज़ को लेकर, सेंस मतलब बहुत सिंसियरिटी है इसके अंदर। तो सारे दिन में ये कितने घंटे पढ़ती है और किस किस जगह पे ट्यूशन ली है? ट्यूशन तो सर कंप्यूटर का और मैथ्स का ली थी क्लास टेंथ में, बाकी तो मेरे ही गाइड किया है, मैंने पढ़ा था इसको। साइंस सारे दिन में कितने घंटा पढ़ती थी आप? स्कूल डेज में 5 आवर्स 4 आवर्स तो पढ़ ही लेती थी, 5 आवर्स भी हो जाते थे और स्कूल डेज में फुल इवनिंग, और वेकेशंस वगैरह या वीकेंड्स में हॉलीडेज वगैरह में 8-9 आवर्स भी पढ़ लेती है, और जब एग्ज़ाम पास आने वाले हों जैसे हम मंथ अगर रह गया कुछ तो 10-11 आवर्स भी आराम से पढ़ सकती थी। आपका नाम? हाँ जी, प्रीति छाबड़ा। नाज़रीन आज की खबरें बस यहीं तक, अपने आसपास के अहम और ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए बने रहे खबर आसनसोल के साथ, अल्लाह हाफिज़। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं। हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखें, कचरा जहां तहां ना फेंके, कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है, स्वयं जागरूक हो औरों को भी जागरूक करें, रिड्यूस रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें, सुंदर परिवेश गढ़े स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल।